कई दशकों में एक बार दुनिया को एक ऐसा प्लेयर देखने का मौका मिलता है जो सच्ची तरीके से एक्सीलेंस को रिडिफाइन करता है। पेले एक ऐसे ही प्लेयर थे। एक्सट्रीम गरीबी से निकलकर इंटरनेशनल फुटबॉल में अपना छाप छोड़ देना बहुत बड़ी बात है। तो आज की वीडियो एक ट्रिब्यूट है हमारे तरफ से पेले की लाइफ और उनकी जर्नी को। इफ यू गाइस एंजॉय द वीडियो, डू सब्सक्राइब। चलिए शुरू करते हैं।
है।